अगर आपके भी बाल बहुत ज़्यादा ड्राई, डैमेज्ड और फ्रीजी से रहते हैं, यानी कि बालों में ज़रा सी भी चमक मौजूद है ही नहीं, देखने पर भी बाल सुंदर नहीं दिखाई देते हैं, तो इसके लिए आप घर में ही नेचुरली अपना हेयर कंडीशनर बना सकती हैं। और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको सिर्फ लेना है 1 चम्मच एलोवेरा जेल, यह आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से भी ले सकते हैं, और 1 चम्मच ग्लिसरीन। दोनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसे शैम्पू करने के पहले अपने बालों में लगाकर कम से कम 30 मिनट तक रख सकती हैं। इसके बाद आप अपने बालों में शैम्पू कर सकती हैं। और ये DIY नेचुरल हेयर कंडीशनर आपके बालों में मौजूद 2 मुंह की समस्या, बालों की फ्रीजीनेस, डलनेस और ड्राइनेस को बहुत ही जल्द दूर करता है।